तो गुरमुख सिंह जी, मैं आपसे एक बात जानना चाहता हूँ। आपकी सारी ज़िंदगी पशुपालन में निकल चुकी है, तो आप किसानों को क्या मैसेज देना चाहेंगे, किस प्रकार से वो प्रोग्रेस कर सकते हैं इस दुनिया में, क्योंकि आज के समय में काफ़ी झूठ फरेब चल रहा है। भाई साहब, सबसे पहले तो झूठ की बात आपने की है। झूठ की मैं आपको एक उदाहरण दूंगा, ये ज़रूर इस वीडियो में रखनी है लोगों को बतानी। ठीक है। हमारे ही गांव की गाय किसी ने फोटो आगे वीडियो भेज दी, जैसे किसी ने बेचने के लिए या कैसे। शेर सिंह है हमारा भाई यहाँ, ठीक है। उसके घर की वीडियो अच्छी गाय, ठीक है। उसकी देसी शाहीवाल गाय थी? शाहीवाल गाय थी। उसकी वो वीडियो किसी ने अपने यूट्यूब चैनल बना के ना अपना उस पे ऐड दे दी भी, ये गाय हमारी बकाऊ, हम खरीद बेच करते हैं शाहीवाल की। किसी ने अगर गाय खरीदनी हमारे से, इस नंबर पे संपर्क कीजिए। मतलब कि गाय आपके गांव की, आपके दोस्त की? बिल्कुल है। किसी ने अपने यूज के लिए उसको डाल दिया, उसको बेचे मेरा फोन डिलीट हो गया, टूट गया था फोन, नहीं तो मैं आपका नंबर भी देता जिसने डाली थी। ठीक है। मैंने नंबर निकाला, मैंने अपने नंबर से तो फोन नहीं किया, शायद मेरा नंबर हो इनके पास। मैंने दूसरे नंबर से उनको फोन किया कि भाई साहब मैं ये गाय खरीदना चाहता हूँ। जी जी। वो बोला मिल जाएगी। मैं बोला बताओ कितने मिले? बोले भाई 80,000 में। बोला मैं 8 लाख दे दूंगा तेरे को, मेरे को गाय दे जे। गाय हमारे गांव में है, हमारे पड़ोस में है, उसके घर की वीडियो है। तू दिखा रहा है मेरे पास खड़ी है गाय, तेरे पास कहाँ है रे? गाय तो हमारे गांव में पड़ी है। ये किसी की अच्छी गाय की फोटो दे के अपने चैनल पे लोग ये कहते हैं भी ये हम खरीद बेच का काम करते हैं। लोग बेचारे जिनको नहीं मिलती उनसे हो जाते हैं संपर्क में, हमें दे दो। वो उसकी बजाय फिर कम ब्रीड, कम प्योरिटी वाली ज्यादा रेट में बेचते हैं। यानी कि मिक्स ब्रीड दे देते हैं। झूठ से बचो, ओरिजिनल आदमी से बात करो। और दूध आप देख के 2 टाइम दूध निकाल के शांत स्वभाव की बढ़िया गाय लो। और झूठ का ये सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा प्रचार हो रहा है आजकल, झूठ से बचो। ठीक है। और झूठ ही आजकल बर्बाद कर रहा है लोगों को। तो सर मैं आपसे एक बात जानना चाहता हूँ, जब भी आप एक गाय खरीदते हैं तो आप कैसे खरीदते हैं और कैसे खरीदनी चाहिए? गाय हम तो भाई साहब बाहर से बहुत कम खरीदते हैं। बहुत अच्छी कहीं मिले अगर कोई तो लेते नहीं, तो हम तो बाहर से बहुत कम खरीदते हैं गाय। अगर किसी ने भी खरीदनी, सबसे पहले तो उसका स्वभाव देखे। ठीक है। स्वभाव शांत हो, दूध निकालने में कोई दिक्कत ना करे, बढ़िया दूध हो, 2 टाइम दूध निकाल के लें। ठीक है। दूध निकाल के देखना बहुत जरूरी है। बहुत जरूरी है जी। ठीक है। और एक आजकल एक बड़ा रोला हो रहा है कैपेसिटी का और तैयार, इसमें भी किसान कंफ्यूज होते हैं, तो इसके बारे में आप क्या है, बोल देंगे भी भाई साहब मेरी गाय ले लो या मेरी भैंस है, इसकी इतने लीटर की कैपेसिटी है। अरे कैपेसिटी किसने देखी? इसको निकाल के दो भी, इतने लीटर तैयार है, आप तोड़ के ले जाओ, कांटे पे उठाओ उसको। ये है कांटे पे मेरा, देखो तोड़ के आगे इतना नहीं, वो मजा है। कैपेसिटी का क्या, हम 20 लीटर वाली क्या 40 लीटर कैपेसिटी बोल देंगे, कोई दूध थोड़ा हो गया ना। ठीक है। कैपेसिटी की बात नहीं, बात भी इतने लीटर दे रही भाई साहब, तोड़ के ले जाओ। अगर नहीं दे रही कैपेसिटी बतानी तो उतनी बताओ जो अगले के घर जाके दे, वो भी खुश, आप भी खुश। आपने 25 लीटर की कैपेसिटी की बात करके दे दी, दूध नहीं दे रही 15 लीटर, 10 लीटर कहाँ गया? वो भी आपको गाली देगा। और सर एक बात होती है, जब भी एक किसान गाय या कुछ भी खरीदना चाहता है तो पशु, उसके मन में आता है भी गाय का तो चलो उसके पास बजट नहीं बैठ रहा है, या अच्छी भैंस का बजट नहीं बैठ रहा है, वो सोचता है छोटा काफ ले लूँ, तो उसमें भी उसके साथ धोखाधड़ी होती है। मैंने साहब मेरे बहुत मित्रों के फोन आते हैं, बहुत लोगों के फोन आते हैं भी भाई हमें बछड़ी चाहिए। ठीक है। मैं तो सभी से यही अनुरोध करता हूँ कि बछड़ी कभी भी ना खरीदो। ठीक है। बछड़ी जो भी बेचेगा अच्छी गाय की कभी नहीं बेचेगा वो। ठीक है। अच्छी गाय की अगर कोई बछड़ी देगा तो वो उसकी पूरी गाय की कीमत लेके देगा। मैंने 2014 में एक बछड़ी बेची अभी तक, वो भी 1,02,000 की बूटा सिंह को दी थी, तिरा पतरा। ठीक है सर। 2 साल की बछड़ी थी वो जी। बछड़ी जो देगा पूरी गाय की कीमत लेके देगा, अच्छी बछड़ी। जो दूसरी बछड़ी 10-20 हज़ार में फड़ा देगा, वो 2 साल उसकी केयर करेगा, उसके बाद वो दूध नहीं देगी, पता नहीं बनेगी अच्छी कि ना बनेगी, उसका क्या फायदा? पैसा वेस्ट गया आपका, मेहनत वेस्ट गई, खर्चा वेस्ट, क्या फायदा उसका? बछड़ी ना लो, बछड़ी के बजाय गाय ले लो, कम ब्रीड वाली ले लो, उसको अच्छा सीमन लगा के वो तैयार कर लो, दूध तो देगी साथ आपको। और दूध तैयार करके देखें, अपने सामने देखें। बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है। और सर आजकल बहुत बंदे क्रॉस ब्रीड भी दे देते हैं गाय शाहीवाल कह के, तो इसमें सर क्या आप किस प्रकार बचे सर किसान? भाई साहब ये तो खुद को थोड़ा नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है। नहीं तो नेट पे बहुत कुछ पड़ा, साहिवाल कैसी होती है उसको देख लो। बहुत से लोग खाली लाल रंग देख के साहिवाल में सेल कर देते हैं, जो बेचारे जिनको नॉलेज नहीं है नस्ल के बारे में, उनको देते हैं गाय। ऐसा धोखा नहीं करना चाहिए किसी से। साहिवाल है तो दे दो, नहीं साहिवाल उनको बोल के दे दो भाई प्योर नहीं, इसकी अगली पीढ़ी प्योर हो जाएगी, इसमें ये है, ये ले जाओ। ठीक है। उसमें आपको दिक्कत नहीं है। क्या दिक्कत है? 2,000 कम कमा लो जी, किसी नुकसान तो ना करो किसी का। और एक बात और है सर, आम किसान के बजट में तो कई बारी बैठती नहीं है सर, वो सोचता है कि अच्छी गाय उसको मिलती नहीं सही प्राइस में, तो सर वो कैसे साहिवाल हर किसान के घर में पहुंचे? भाई साहब ये मैंने पहले भी आपको बताया भी, अच्छी गाय हमने भी 2-2 ढाई लाख की सेल की है।
ठीक है। ठीक है, लेकिन ये नहीं भी हर आदमी की कैपेसिटी नहीं है, इतना पैसा नहीं है आम किसान के पास, नहीं खरीद सकता। उसके लिए यही भी थोड़ा राठी मिक्स, राठी साहिवाल ले लो, ठीक है। उसको साहिवाल का सिमन लगवाओ, गाय अपने घर तैयार हो जाएगी, क्या दिक्कत है उसमें। अच्छे सीमन का यूज़ बिल्कुल, सिमन अच्छा होना चाहिए, या बुल अच्छा ले लो या सिमन अच्छा ले लो। तो ये थे गुरमुख सिंह जी, इन्होंने बहुत ही शानदार हर तरीके से हमें एक्सप्लेन किया है भी कैसे एक पशुपालक प्रोग्रेस कर सकता है और कैसे झूठ फरेब से बच सकता है। तो उम्मीद है कि आपको हमारे द्वारा बनाई गई ये छोटी सी कोशिश हमारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और किसान भाइयों के साथ शेयर ज़रूर करें, ताकि और किसान भाइयों का भला हो सके। और जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और पास वाली घंटी भी ज़रूर दबा दें, क्योंकि हम किसान हितैषी वीडियो लेके आते रहते हैं। तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में।